फौजा सिंह जो मैराथन ब्रिटिश मैराथन रनर थे जिनकी एज वन हंड्रेड फोर्टीन ईयर के करीब थी इनका बर्थ एक अप्रैल उन्नीस सौ ग्यारह को विलेज ब्यास डिस्ट्रिक्ट जलंधर में इनका जन्म हुआ था एटी नाइन ईयर की एज में इन्होंने रनिंग शुरू की थी जब इनके एक बेटे की डेथ हो गई तो उसके बाद इन्होंने बहुत अच्छे कीर्तिमान स्थापित किए की और जो इस एज ग्रुप के थे हंड्रेड इयर्स ओल्ड वाली एज ग्रुप में अब हंड्रेड ईयर वाले में सरदार फौजा सिंह का विश्व में एक नाम था इनके जो बच्चे हैं फैमिली है वो सारे यूके और कनाडा में सेटल्ड हैं ये विलेज ब्यास में अभी यहाँ पे रह रहे थे मिथि चौदह को चौदह जुलाई की शाम को तीन सवत, तीन करीब तीन सवा तीन के करीब ये अपने घर से जाते हैं लंच करने के बाद शहर के लिए निकलते हैं जैसे ही जलंधर पठानकोट जो रोड है वहाँ पे क्रॉस करने की करने वाले थे एक अनोड व्हीकल जो एस गाड़ी उसमें फिगर आउट हुई उसने इनको हिट किया जिसमें इनको सीरियस इंजरीज हो गई और इनको हॉस्पिटलाइज किया गया श्रीमन हॉस्पिटल जलंधर में जहां उनकी करीब सात बजे के करीब उनकी डेथ हो जाती है तो सरदार फौजा सिंह जो है इन्होंने विश्व पद्र के ऊपर जो पंजाब का इंडिया का नाम इन्होंने रोशन किया इस कैटागरी के इस एज ग्रुप में सरदार फौजा सिंह का धुड़ाक होने की वजह से सिख टर्बन टर्नेटो की नाम से भी इनको जाना जाता था और इस केस को हमने एज अ चैलेंज लिया स्ट्रीजेंट जो सेक्शंस ऑफ थी लॉ की उसमें के तहत हमने कल्पेबल होमीशोट नॉट अमाउंटिंग टू मर्डर 105 जीरो के तहत 281 एटी वन के तहत एफआईआर नंबर 114 थाना आदमपुर में दर्ज की और इसको एक चैलेंज लेते हुए हमने इसको ट्रेस करने के लिए हमारे एसपी डिटेक्टिव सरदार सरबजीत राय हमारे एस पी हेडकुअार्टर सिंह हील डी आदमपुर सरदार कुलवंत सिंह डी एस पी डिटेक्टिव मिस्टर इंद्रजीत सैनी और हमारे सी ए इंस्पेक्टर कुश बाली और एस एच ओ हरदेव प्रीत सिंह एस एच ओ आदमपुर इनको हमने डिप्यूट किया और इनको डायरेक्शन दी हमने फिजिकल मैं खुद मौका पर जाके इस जो क्राइम सीन था उसको इंस्पेक्ट किया और फिजिकल एविडेंस के तौर पे हमें कुछ वहाँ पे जो गाड़ी के कुछ पार्ट्स फ्रेगमेंट्स वहाँ से रिकवर किए जिसकी वजह से ये केस हमने सॉल्व किया उसमें पाया गया कि एक सीसीटीवी सी फुटेज में एक गाड़ी डिटेक्ट हुई फॉर्चूनर उस गाड़ी में वो वाले पार्ट मिस थे जो हमने मौका पर रिकवर किए थे तो हेडलाइट के पास जो फ्रेगमेंट्स थे जो पीसीज ऊपर उसके ऊपर लगे होते हैं वो हमने मौका पर कर, रिकवर कर लिए थे तो जब हमने वेरियस एजेंसीज़ के साथ एक्सपर्ट्स के साथ जो थे एजेंसीज के उनके साथ टाइप किया हमें गाड़ी के मैनुफैक्चरिंग जो ईयर था उसका पता चला और उसके अकॉर्डिंगली हमने इसको ट्रे, ट्रेस करने के अपनी टीम्स को डायरेक्शन दी तो एक सीसीटीवी कैमरा में एक गाड़ी का नंबर डिटेक्ट हुआ उसे फिर आगे दोषी को अरेस्ट किया जो दोषी है इसका नाम अमृतपाल सिंह ढिलों और इसकी एज 26 सिक्स ईयरस ओल्ड है अनमेरिड है और कनाडा में ये पिछले समय से रह रहा है और वहाँ पे टूरिस्ट वीज़ा पे गया था और वहाँ जाके इसने वर्क परमिट ले लिया था अब ये एमरजेंसी सर्टिफिकेट के ऊपर इसने ट्रैवल किया था ट्वेंटी जून को इंडिया में आया था और इंडिया में आके ये अपने एक अपने इसके जो हाउस है उसमें कोई कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है उसको सुपरवाइज कर रहा था जिस दिन ये इंसिडेंट होता है उस दिन ये अपनी गाड़ी इसकी कोई पंक्चर हो गई थी उसको ये फिक्स कर फिक्स करवा के अपना किशनगढ़ गांव की तरफ जा रहा था जब ये अनफॉर्चुनेटली जो इंसिडेंट हुआ तो ये हमारी पुलिस ने अच्छा काम करते हुए